Hello everyone, myself Dr. Manoj Kumar Mehto, कंसल्टेंट पेडियाट्रिक्स एंड न्यूबॉर्न यूनिट, सैगल न्यू हॉस्पिटल। आज आपको बर्पिंग के बारे में बताने वाला हूँ। बर्पिंग न्यूबॉर्न में दूध पिलाने के बाद बर्पिंग कैसे करते हैं। बहुत सारे मदर को बहुत सारी क्वेरी थी हमारे ओपीडी में, एनआईसीयू में कि बर्प कैसे किया जाता है। कभी वो कंधे पे लेते हैं, कभी होल्ड करके लेते हैं। इस कारण से बच्चे को दूध अटकती है। दूध बच्चे को अटकने के कारण से बच्चे को सांस की दिक्कत हो जाती है, फिर बच्चा दूध निकालता है। तो देयर आर तीन मेथड हैं बर्पिंग करने के। तो पहले फर्स्ट मेथड आपको बताने जा रहा हूँ। कंधे पे कोई स्ट्राइल टॉवल रख के आपको बर्प कराना है। तो बच्चे को पहले आप प्रॉपरली उठा के आप स्ट्रेट रखें कंधे पे एंड बच्चे को स्ट्रेट रख के जेंटली आपको टैप करना है। जेंटली आपको रब करना है, ऊपर से नीचे कर सकते हैं एंड जेंटली आपको टैप करना है। एंड शुड बी ये आपको शरीर बच्चे का स्ट्रेट होना चाहिए। अदरवाइज ये मेथड एटलीस्ट 10 से 15 मिनट तक करें, सो दैट कि मिल्क जो है स्टमक से आपका छोटी आंत ड्यूडेनम होता है वहां तक जाए। ठीक है। इसके अलावा और 2 मेथड हैं। दूध पिलाने के बाद बच्चे को प्रॉपरली आप सपोर्ट से बिठाएं एंड यहाँ पे रब करना है और जेंटली टैप करना है। सो दैट बर्प का मतलब ये नहीं होता है बच्चा ढकार ले ले। बर्प का ये मतलब होता है कि प्रॉपरली मिल्क जो है स्टमक से छोटी आंत ड्यूडेनम में चला जाए, सो दैट कि उल्टी ना करे बच्चा और बच्चे को सांस की दिक्कत ना हो, बच्चा का दूध गले में ना अटके। ये मेथड। वन मोर मेथड कि प्रोन पोजीशन पे रख के, इस पोजीशन पे रख के माउथ शुड बी ओपन, जेंटली रब करना है, जेंटली टैप कर सकते हो। ठीक है। दिस इज द 3 मेथड ऑफ बर्पिंग। सो यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।